आज काफी वक्त गुजर गया। मेरी बहन प्रिया जिसने मेरे हाथों में राखी बांधा था, अब उसकी याद बहुत आ रही है। हमारी दिल इच्छा यही है कि नागरानी आइए हम अपनी बहन प्रिया से मुलाकात करके हम लोग इसी पहाड़ी पर फिर से वापस आ जाएंगे। देखिए नागरानी, शुभ कार्य देर मत कीजिए, आओ चलती हूँ। आइए हम लोग चलते हैं। कुमार बेटवो, अरे जल्दी आओ रे। कुमार बेटवा, देखा आज ये लड़का का भोलेनाथ के मंदिर की सीढ़ी लेटाई के जाते है गंगा में स्नान करे बेटवा। काकी खाओ आए कहा का मतलब तू गंगा जाती है? गंगा हुआ हम सरगह ना जाती है, जाती है नहाए। नहाए? हाँ बेटवा, हम जानी गंगा जाती है। नहाए जब तक लौट के न आई तब तक हमारे लड़के ख्याल करे। ठीक काकी, ऐसी बात है तो तुम्हारे लड़के हम देख रेख कर। शंकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ, अंतकाल में भव सागर को बेड़ा उसका पार हुआ। शंकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ, अंतकाल में भव सागर को बेड़ा उसका पार हुआ। शंकर की पूजा करो, ध्यान चरणों में उनके धरो। बताओ साले का हम अपने जीव को फालतू या फतलाई ले थे। बताओ अब चलिए इनके हम लड़का कहिया ताकि हम हमरे भूखो लग गया। अब हम का पाई का खाई ले, यह सोचे तई कुछ न पाई, गूंगा का पाई तो हम गूंगा के खाई लिए। अब ये पड़ा रहा, हमरे भूख लग गया, हमरे गूंगा सामान ले। अब हम जाते ही अपने गूंगा का सामान खाए। ये हम लोग से क्या हो गया नागराज? ये हम लोग से बहुत बड़ा अनर्थ हो गया नागराज। देखो ना नागराज, अनजाने में हो गई बहुत बड़ी
लेकिन मुझे क्या पता कि मंदिर की सीढ़ी पर कोई अपना बच्चा लिटा कर कहीं चला गया है नागरानी। हाँ नागराज, इत्तेफाक से मेरे पैर गिर जाकर ये छोटा सा बच्चा मर गया नागरानी। नागराज जरा ये सोचिए नागराज, काश इसकी माँ जानेगी तो जीती जी मर जाएगी नागराज। नागरानी एक काम करो, इस बच्चे को और यहीं पर लिटा देते हैं और छुप कर देखते हैं कि आखिर ये बच्चा है किसका। जिस माँ का जिस बाप का ये बच्चा होगा थोड़ी देर बाद यहाँ पर अवश्य आएगा। आइए नागराज चलते हैं। यहीं पर लिटा दो। हे शंकर फूली बाबा, अनजाने में हमसे बहुत बड़ा पाप हो गया है, हमें क्षमा करना फूली बाबा। मैं हूँ दासी तेरी दासिए, सुन ले बिनती मेरी दासिए। मैं हूँ दासी तेरी दासिए, सुन ले बिनती मेरी दासिए। मैया जब तक जियो मैं सुहागन रहूं, मैया जब तक जियो मैं सुहागन रहूं। मुझको इतना या माँ, मैं भोलेनाथ गंगा माँ से स्नान करके वापस आ गई हूँ। मैं अपने बच्चे को थोड़ा दूध पिला दूं, उसके बाद मंदिर की सीढ़ी पर बैठकर फिर से भिक्षा मांगना शुरू कर दूंगा। मेरा बच्चा कहाँ चला गया? मेरा बेटा, बेटा! कहाँ तो गया है बेटा हमारा? कहाँ तो गया है बेटा? गया है बेटा हमारा, कहीं डूब जाए मेरा सितारा। तेरी माता अंधी कहाँ तुझको ढूंढे, तेरी माता अंधी कहाँ तुझको ढूंढे। उठा ले गया तो मेरा सहारा। हाय मेरे भगवान, बता क्या करूं मैं? हाय मेरे भगवान, बता क्या करूं मैं? कहीं डूब जाए मेरा सहारा। पड़ी आज संकट में ये बहरा तुम्हारी, पड़ी आज संकट में ये बहरा तुम्हारी, पड़ी आज संकट में ये बहरा तुम्हारी। हुई भूल दोनों से बहुत भूल
बच्चे को जीवित करूंगा। कैसे नागराज? मैं इसके बच्चे को जीवित करूंगा, तभी खुश होगी मेरी पहला दुलारी। पहला दुलारी, तभी खुश होगी मेरी पहला नागरानी, मैं तो अपनी बहन से मिलने के लिए आ रहा था, लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरे भांजे की ही जान मेरे पैरों के तले के नीचे दबकर हो जाएगी। जब मेरी बहन प्रिया जानेगी कि इसके बच्चे की जान इसके भाई के हाथ से गई है, ये मुझे कभी क्षमा नहीं करेगी। तो मेरी नागरानी, तुम बच्चे को पकड़ो, मैं बहन प्रिया को उठाता हूँ। बहन प्रिया, मैं तुम्हारा भाई नागराज हूँ। मुझे ये बताओ कि तुम आखिर मंदिर की सीढ़ी पर बिलक बिलक कर क्यों रो रही हो बहन? भैया नागराज, मैं मंदिर के सीढ़ी पर इसलिए बिलक बिलक रो रही हूँ कि मैं अपने बच्चे को भोलेनाथ की सीढ़ी पर लिटा करके मैं गंगा में स्नान करने गई थी भैया। लेकिन जब मैं गंगा माँ से स्नान करके वापस आई तो वहां पर मेरा बच्चा नहीं था भैया। यानी तू अपने बच्चे के लिए रो रही है? हाँ भैया, मैं अपने बच्चे के लिए रो रही हूँ। लेकिन मैं तुझे कैसे बताऊं कि आज काफी वक्त गुजरने के बाद तेरी याद मुझे बहुत सता रही थी। मैं तुझसे मिलने के लिए आ रहा था, लेकिन अनजाने में हमारे पैरों के नीचे दबकर तुम्हारा बच्चा मर गया। लेकिन बहन प्रिया, अनजाने में हमसे पाप हुआ है, हमें क्षमा कर दे मेरी बहन, हमें क्षमा कर दे। भैया, आप तो कहते थे कि बहन आज से मैं तेरा धर्म का भाई, तेरी यान मान मर्यादा का रक्षा करूंगा और अपनी जान देकर तुम्हारी जान की रक्षा करूंगा। लेकिन आपने ये क्या कर दिया भैया? मेरा बेटे की तुमने जान ले ली भैया, तुमने जान। लेकिन बहन, मैंने कोई जानबूझकर ये पाप नहीं किया है, अनजाने में हमसे पाप हो गए, हमें क्षमा कर दे। भैया, मैं आज आपको क्षमा नहीं करूंगी जब तक कि मेरा बच्चा मुझे जिंदा वापस नहीं मिलेगा। मैं तुम्हें क्षमा नहीं कर सकती हूँ भैया, नहीं। नागरानी, मेरी बहन मुझे कब माफ करेगी? जब इसका बच्चा जीवित वापस इसको मिल जाएगा तब। बच्चा बहन प्रिया के गोद में दो। बच्चे के अंदर तब जाएगी। सीधा जाओ, सुनो मैं तो परलोक को, जान बच्चे के अंदर तब जाएगी। त्रिशूल
मार सकती है? नहीं, ये हमारी बस की बात नहीं है नागराज। मैं आपके हक नागराज, मुझे क्षमा कीजिए नागराज। नागरानी, मैंने अपनी बहन को वचन दिया है कि मैं तेरे सुख दुख में हमेशा साथ दूंगा। अगर तुझ पर कोई संकट आन पड़ेगा तो मैं अपनी जान देकर मैं तेरी रक्षा करूंगा। रही बात मेरी, तो तुम चिंता न करो। मेरे मरने के बाद मेरी जान इस बच्चे के अंदर जाएगी, और तुम अगर ध्यान से देखोगी तो इस बच्चे के अंदर इनका बच्चा नहीं बल्कि मैं दिखाई दूंगा। नागरानी, अगर तुम आज मुझे नहीं मारोगी और ये बच्चा मेरा जीवित नहीं होगा तो इस संसार में बहन का विश्वास भाई के ऊपर से हट जाएगा। नागरानी, इसलिए तुम्हें तुम्हारे नागराज की जरूरत है। उठाओ त्रिशूल का तो मुझ पर मार। ये भोलेनाथ, ये मेरे हाथों से कौन सा पाप कराने जा रहे हो भोलेनाथ? भला मैं अपने नागराज को कैसे मारूं? हे भोलेनाथ, मेरे नागराज की रक्षा करना मालिक। मेरे हाथों से बहुत बड़ा अनर्थ होने जा रहा है। नहीं, नहीं, नागराज, नागराज! या भगवान, या मेरे मालिक, तुमने मेरा बच्चा मुझे फिर से वापस जिंदा कर दिया। या भगवान, मैं आपका शुक्रिया अदा कैसे करूं मालिक? क्या बहन, क्या बहन, आपका बेटा जीवित हो गया बहन। नागरानी, मेरा बच्चा मुझे फिर से जिंदा वापस मिल गया है। बहन, आपका बेटा तो जीवित हो गया, लेकिन मेरे नागराज और आपके भैया, क्या हुआ मेरे भैया नागराज को? क्या हुआ? इस दुनिया को छोड़ के चले गए। बहन, बुरा न माने तो मुझे कुछ पल के लिए अपना बेटा दे दीजिए, मैं देख लूं, खिला लूं, उसके बाद में आपका बच्चा वापस कर दूंगी। बहन डरिए बहन, मैं कुछ नहीं करूंगी बहन, मुझ पे विश्वास कीजिए बहन। नागरानी, मैं तुम पर विश्वास करके अपना बच्चा तुम्हें दे रही हूँ। मेरा बच्चा खिलाने के बाद मुझे वापस कर दे। नागराज, तुम मुझे छोड़ के कहाँ चले गए नागराज? भला तुम्हें बताओ नागराज, मैं तुम्हारे बिन कैसे रहूंगी? मैं तुमको कहाँ ढूंढूंगी नागराज? तुम्हें बताओ ना नागराज, मैं तुम्हें कहाँ ढूंढूंगी? मुझे मेरी झोपड़ी तक छोड़ दो और मेरा आइए मेरे साथ में, मैं आपकी झोपड़ी तक तुझे छोड़ दे रही हूँ।